क्या आपको भी अक्सर सर्दी जुकाम हो जाता है? असल में ये कोई साधारण बात नहीं, ये ठंडी हवा और वायरस की जोड़ी का कमाल है। जब शरीर ठंडा पड़ जाता है, हमारी इम्यून सिस्टम कमजोर हो जाती है और तभी हवा में तैरते वायरस हमारे गले और नाक पर हमला कर देते हैं। नाक बंद, छींक और गले में खराश, ये सब उसी जंग के निशान हैं। इसे हराने के लिए जरूरी है गर्म रहना, भाप लेना और खूब पानी पीना। विटामिन सी वाली चीजें जैसे नींबू, संतरा और अमरूद ये वायरस को कमजोर करती हैं। और अगर बुखार या दर्द ज्यादा हो तो डॉक्टर की सलाह जरूर लें। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब जरूर करें।